वालेकुम, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। ये हमारे पास एक 32 इंच का मदरबोर्ड आया था। इसका मॉडल है SKR 816। ठीक है, इसका प्रॉब्लम था, इसकी सप्लाई सारी शॉर्ट थी ये वाली। तो बताने का, वीडियो बनाने का मकसद ये है कि अगर बात का आता आपकी मसलन किसी वजह से सप्लाई रिपेयर नहीं होती, तो फिर इसके साथ ना आप मसलन के 12 वोल्ट 5 एम्पेयर का या 15 वोल्ट का चार्ज लगा के ना, तो आप मसलन के बोर्ड को मसलन वर्किंग में ला सकते हैं। जैसे कि ये देखें, यहाँ पे ये चापर लगा हुआ था। चापर हमने उतार दिया है। तो चापर उतारने के बाद यहाँ पे देखें, यहाँ पे चापर डिस्कनेक्ट कर दिया। यहाँ पे चापर लगा था, इधर से ये चापर उतार दिया। और यहाँ पे हमने ये देखें, ये इसके मसलन के 12 वोल्ट भी दे सकते हैं इधर। और हमने तकरीब इसमें अडाप्टर लगाया है, यानी कि 32 इंच का LCD है, यानी कि कोई मसला वगैरह ना हो लाइटों का ये वो। तो ये दो तारे निकाल के अब इनके हम ना 15 वोल्ट का चार्जर लगाएंगे। 15 वोल्ट का चार्जर लगाते हैं और देखते हैं मशीन ये ऑन होती है कि नहीं होती। अभी ये इसका आ गया सेंसर। सेंसर हम लगाएंगे इधर। और दूसरी बात हो जाएगी, ये इसके लिए 15 वोल्ट का अडाप्टर है। अडाप्टर चेक कराएंगे क्या शान भाई? ये 15 वोल्ट 5 एम्पीयर का अडाप्टर है, और ये हम इसमें इंस्टॉल करेंगे। और देखते हैं कि हमारा मशीन जो ये वर्क करता है कि नहीं करता। ये अडाप्टर लग गया। अडाप्टर लगने के बाद हम देखते हैं, ये देखें ना, ये मीटर के साथ हम इसके बोल्ट भी आपको बताते हैं कि बोल्ट इसके कितने आ रहे हैं। ये देखें, इसके तकरीबन बोल्ट आ रहे हैं 15.26। ठीक है, ये बोल्ट आ रहे हैं। और हम इसका देखते हैं ये ऑन भी होते हैं कि नहीं। ये देखिए, कि कैमरा मैन लगा सके तो देखना, ये मशीन ऑन हो गई है। यहाँ से ऑन करें सर। ये देखें, ये ऑन भी हो गई है। अब इसको हम ना बॉडी के ऊपर इंस्टॉलेशन करके देखते हैं कि उसमें मशीन की लाइटें वगैरह चलती हैं, डिस्प्ले आता है कि नहीं आता। अब हम थोड़ी देर के बाद आपको मशीन दोबारा बना वीडियो के साथ लेते हैं। बाकी ये है कि बिल चेक कर लें कि वो मशीन की लाइटें वगैरह चल रही हैं कि नहीं चल रही। ये इसका मशीन इसकी लाइटों वाला जैक है, और उसको हम ना ऑन करके देखते हैं क्या होता है। इसकी लाइटें वगैरह ऑन हो गई हैं। इसकी लाइटें वगैरह भी ऑन हो गई हैं। लाइटें वगैरह ऑन हो गई हैं। अगर कैमरा मैन दिखा सकता है तो देखें, इसकी लाइटें वगैरह ऑन हो गई हैं। हाँ, लाइटें हो गई ऑन। क्या मसला कर रहा है? को अब हम ना इसको इसके अंदर फिट करने लगे हैं, ये इसका जो बोर्ड है। मगर देखते हैं इसका मसला ये फिट। हाँ ठीक है, ये इसकी वायरें वगैरह हैं। और ये इसको हम ये ऐसे आएगा। ये फिट भी नहीं हो रहा, पता नहीं कोई आम। ठीक है, हाँ ये देखें, ये फिट हो गया। और इसके कोई नट, उसके कोई स्क्रू वगैरह लगाते हैं। ये बॉडी तो हमने रिपेयर की है, बाकी ये था कि इसमें पहले ही पता नहीं इसका पैनल ना कफ वगैरह का कोई मसला आ रहा था। तो जब हमने मशीन उसको रिपेयर वगैरह किया तो टेंशन ये बन गई थी। बाकी इसके स्क्रीन का भी मसला है, वो मैं सोच रहा था अब वो इसकी वो भी रिपेयर करानी पड़ेगी, कफ वगैरह भी। बाकी वो कस्टमर से पूछ लेंगे ना, कि कस्टमर ने शायद मशीन की इसी हालत में मशीन पहले भी शायद मशीन ऐसे यूज़ कर रहे थे ये। ठीक है ना। बाकी ये हो गया, बस इसकी फिटिंग वगैरह कर रहे हैं हम। अब ठीक है, कहीं नहीं जाने वाला। इसको ये हम फिटिंग कर रहे हैं, उसके बाद हम इसको मतलब कंप्लीट एक दफ़ा ऑन करके चेक करेंगे कि यार कोई मसला ना हो। ठीक है ना। तो जब मसलन के कस्टमर लेके वापस चीज़ आता ना, तो मुझे बड़ी कुफ़्फ़त महसूस होती है, बहुत ही उलझन होती है कि ये दोबारा क्यों लेके आ गया। बाकी सारी सी बात है, अगर चीज़ में मसला हो तो कस्टमर तो आएगा ना। इस वजह से एहतियात होनी चाहिए कि कस्टमर मशीन की चीज़ अच्छे तरीके से काम करके दें, कि कस्टमर बार बार एक ही चीज़ लेके ना आए। ठीक है। तो इस वजह से ये हम बस
चेक करके फिर आपको बता रहे हैं कि एलसीडी ठीक है। उसके बाद फिर देखते हैं, इसको अच्छी तरीके से फिटिंग वगैरह करते हैं, ठीक है ना। अभी हम बस चेक करा दें आपको, फिर उसके बाद इसकी फिटिंग वगैरह करते हैं। ये लें, ये चेक कीजिएगा साहब भाई, इसको ओपन उल्टा सीधा करें, इसको करें करें सीधा। ये देखें डिस्प्ले आ गया इसका। ये देख लें ये मशीन के, ये सीधे से एक जुगाड़ ही है, बाकी है कि ये जुगाड़ हमारा कामयाब हो चुका है। तो वो भी इस वजह से कि चले कस्टमर की जो मसंग एलसीडी वगैरह वो ज़ाया ना हो, ठीक है। तो अगर किसी की सप्लाई बंद है या मसंग वो सप्लाई रिपेयर नहीं हो रही, तो आप इस तरीके से मसलन के एलसीडी को रिपेयर कर सकते हैं या करवा सकते हैं, ठीक है। तो हमारी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा अगर हमारी वीडियो पसंद आई तो, क्योंकि वीडियो बनाने के लिए बहुत मेहनत लगती है। थैंक फॉर वाचिंग। एलसीडी मसलन ओके कर दिए, एक दफ़ा आपको ना हम चेक करवा दें। तो बाकी ये जो मसलन अडाप्टर वाला जुगाड़ है, ये तो कमाल ही जुगाड़ लगा है। इस वजह से अगर हम ये जुगाड़ ना लगाते तो फिर ये होना था कि एलसीडी की जो मसलन कार्ड है ना, मदरबोर्ड वो दोबारा मसलन के न्यू डालना पड़ना था। इस वजह से ये जुगाड़ हमारा कामयाब हो गया, एलसीडी चल गया। बाकी जो एलसीडी का ये मसला आ रहा है, ये वाला, ये मसलन कि इसका शायद काफ का मसला है जिसकी वजह से है। बाकी जस्ट हमारे पास तो आई थी, ये डेड थी, हमने इसको ऑन कर दिया है, जैसे भी किया अडाप्टर लगा के किया। बाकी भी इसको हमने ना ऑन कर दिया, बेहतरीन है। बाकी अभी कस्टमर को कॉल करते हैं कि वो आके इसको ले जाए।